ओ माय गॉड, ये क्या हो रहा है। तो दोस्तों इस वीडियो में दिखाई दे रहा है कि ये जैसे ही टेंट के ऊपर बोतल रखता है और बोतल के ऊपर गिलास रखता है और गिलास में पानी डालने के बाद उसमें बल्ब लगा देता है। इस वीडियो को देखने के बाद इस बंदे को भी बिलीव नहीं होता है कि क्या सच में ये जादुई यंत्र काम कर रहा है। तो यह भी जादुई यंत्र को मंगा लेता है, उसके बाद बोतल को रखता है, उसके बाद कांच की गिलास को रख कर उसमें इस जादू को देखने से पहले आप लोग वीडियो को लाइक कर दें और चैनल ओ